टू न्यू वीडियो। वेलकम टू द क्राउन वर्ल्ड मेकओवर। आपका स्वागत है एक और नई वीडियो के अंदर। आज हम आपके लिए लाए हैं एक और ताबड़तोड़ वीडियो। उसका नाम है MOUD 2 पोर्ट चार्जर विद C टाइप केबल। ये है OUD का चार्जर। OUD USB by 2 यानी 2 पोर्ट 2.4 एम्पियर चार्जिंग। ये देखो एक नहीं दो है, ध्यान से देखना। 2 पोर्ट होम ट्रेवलर चार्जर, स्मार्ट चार्जर, सब कुछ ऐसे आप काफ़ी चीज़ें कर सकते हो। इसका MRP है 400 रुपीज़ या 399 विद 1 ईयर गारंटी फॉर ऑल ओवर इंडिया। देखो अब वीडियो पोस्ट करके इसी स्पेसिफिकेशन पढ़ सकते हो। अब आपको मिलेगा 50% ऑफ यानी 40% ऑफ, सॉरी 299 ओनली विद टाइप C केबल। देखो चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। देखो OUD की कंपनी की पैकिंग है। ये है OUD का चार्जर, डबल पोर्ट, अंदर लाइट भी जलेगी। इसके ऊपर पढ़ सकते हो OUD की बैचिंग हो रही है देखो, और टाइप C केबल रहेगी। ये देखो यहाँ पे OUD का लोगो बन रहा है, जैसा OD में होता है। OD में तो होता है 4 छल्ले, इसमें होते हैं 3। ये देखो ये इसकी लेंथ होगी पूरी 1 मीटर। ये देखो पूरी 1 मीटर लेंथ होगी इसकी। ये देखो पूरी 1 मीटर लेंथ हुई OUD के चार्जर के साथ। ये है इसका चार्जर, ये लग जाएगा इसमें। ये देखो एक नहीं दो भी लग जाएगा तेरे को, ऐसे दो भी लग जाएंगे। और हाँ आप ये भी ले सकते हो, इससे डाटा केबल बची रहेगी। ये देखो ये है इसकी डाटा केबल की सेफ्टी गार्ड। आप इससे लो, आप इससे मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसमें जाके आप ले सकते हो। ये देखो ये है OUD का चार्जर। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। थैंक यू सो मच। लेना है तो चार्जर दिस।